मैं एक ऐसे साउंड के बारे में बात करूंगा जो आपके लाइफ के हर फेस में बार बार आपको जीरो पे लाके खड़ा कर देता है, चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे हेल्थ वाइज हो, चाहे रिलेशनशिप वाइज हो। बात कर रहा हूँ NIL साउंड का, जिसको नील साउंड बोलते हैं। बहुत सारे लोगों के नाम में नील साउंड आता है और ये डेफिनेटली है कि जब नील साउंड आता है तो एक बार लाइफ में जीरो जरूर बनते हैं वो बंदे। लेकिन अगर इस नील साउंड के साथ, इस नेगेटिव नील साउंड के साथ अगर आपके पास पूरे नाम में दो पॉजिटिव साउंड्स भी आ जाते हैं तो ये बैलेंस भी कर देते हैं और अच्छा करते हैं लाइफ में। अगर एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है तो अप्स एंड डाउन्स लगे रहेंगे। अगर दो पॉजिटिव साउंड्स आ गए तो उसका नेगेटिव साउंड का जो इफेक्ट है वो कम हो जाएगा और पॉजिटिव इफेक्ट ज्यादा हो जाएगा, तो अच्छा कर सकते हैं लाइफ में। और स्पेशली पॉजिटिव साउंड्स में अगर अच्छे वाइब्रेशंस है तो क्या कर, बहुत ही बढ़िया कर सकते हैं। लेकिन फिर भी नील का जब साउंड आएगा तो एक ना एक बार लाइफ में डाउन जरूर जाएंगे और जीरो जरूर होंगे।